एक एक खोल तो पिले से ये आज के शादन हाँ हाँ ये दिल्ली को डम ना ये कितनी तीन खो खा रखे ये तीन खो खान रखे हाँ ये मुंह में चुक देना रोल है रोल है हैं घर दे मकसद है इथे बाहर चौक ते वाला वाले हिल के थे खड़ो सुनो जो ही फौरन उदा करना ते घूमने जड़िया कि मैं इनको पानी पिलाया कर पानी पिला दे ना नहीं ना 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 जेरे डोहे डोहण दे फौरन बाद इनको पानी पिला दे की में भी नहीं है वो सवेरे जल डूहे ना डो करें दे वाला इन्हें घाट हां पूरे घास के ना पानी पी लेना वाह सरदार क्या हाल वाले हैं मेरे बड़े खुश तकड़े मैं सुने था मैं ये पीर फखर जाए ना ओए क्या हाल वाले खैरियत है ठीक ठाक फिर तो तबीयत से ठीक है खैर खैरियत है पहला फोन सुनने नहीं की थी पता वाला टीका रखा थोड़े गलती की थी वहां के वाला इंसान दिखा था लेकिन टीका मैं को के मसला तो क्या बस ये पहला बार केड़ी गांव को रखा मैं को दा मैं को रख भाई केड़ी नस्ल दा कोई पता नहीं टीका चल रहा है मेरे को क्या के जुनू खान करने लगे तो मैं जुलदा पे घर रोटी खमदा मैं को फोन करने वाला बिल सो हां वाला ही ना फोन की ते ना राब्ता की अच्छा खड़ते टीका च रखवा पहले बार केड़ी नस्ल दा रख भाई वहां पे कोई मसला नहीं था वहां पहले बार रहे मसला बहुत अच्छा मतलब को आके खड़ामस गावे जनावर को ब्याह होई अच्छा माहे जनावर एक पार वहां के तेरी माशाल्लाह मैं चंगी है माटी के चंगा रखंदा तू केड़ी नस्ल दा पूछा भी हूं ने क्या नहीं पूछ सके पूछ के सो नंबर शंबर दा है इस पे बोला हूं ने तीली की थी तीली रखी है नहीं रसीद की थी हूं दिखावें क्या हां वहां कहीं को दिखावें क्या कहीं को दिखावें चक मेरे को तो पता लगे केरी नस्ल है क्या ना ब्याह सरकारी आया नीली दे रावी दे मुर्रा है कीड़ा है ठीक है नीरा जी हाल के रहा है ये तो हुन स्ट्रात पीछे जेरे जेरे किस्म दे होन होन वो तो मसला क्या नहीं होंदा मूवी खड़ बने नहीं है ब्याह पेट अल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरे को तकरीबन ठीक है हफ्ता थी हाजी वाल गए तू क्या करना पे आजकल ट्रक अच्छा चंगी रोजगार बढ़ता पे क्या गुजारा है ना चंगे रोजी बढ़ती अपना ट्रक ही कहना है कहना भी नहीं है क्या तनख्वाह है 15-16 हज़ार देना खाना अच्छा सही 15-16 हज़ार तनख्वाह कोट मार चौकी बन में दिए कोट मार बन दिए 700 डेली दी बोला ठीक ही 40-50 हज़ार बन में दिए ट्रक किराए रखे थे अच्छा अच्छा डंपर पहले बाडी वाली गाड़ी छोड़ गया डंपर पे
तेरी बढ़ावा क्या? हैं तेरी भी बढ़ावा? मेरी न बना वीडियो बना से हाँ सी धनवाल सी ॾाढा मेहनती धनवाल है सी देखो धनवाल साडा ॾाढा मेहनती है डू गमी बदी करे धाड़ धाड़े रोंदा वधे हाथ टुकोर चाती वधे धनवाल ही देखो सारा अमेरिका कने बंदे दे बैठो सन बलिया धनवाल वधे इंदा ये 6 महीने तो वेच पता चला तोड़ सकूं ना तो प्लेट गिना रहे ना करे पहने तू ही सुकता में दी खीर पी में मनेदा क्या नहीं मनेदा नहीं खीर मनेदा क्या नहीं मन मनी है ना हम पी रिंग नहीं हो तो दूध थान आप ला बांधे वाला दिहाए मैं सोक हो गया देखो ये साड़िया बता टूटता रे दुआ कर ढेर सारा गमी दी पीछे तरह खीर ले दूं आध किलो तेरा खीर ले सुंजरे जाड़े शुरू की तो से ना भाना बिले ऐश कर से तो को लात कने बच्ची ते घी लो सा पिछले ख्याल नहीं मेरा पुत्र ये तेरी वजह कने छड़ा मैं ये भाना लेना पे हाँ तो मेरे को क्या जरूरत है कितना दुबई दे कितना पाकिस्तान दे वाला कोटला असा को दुबई के दे जो इथे ही ठीक फिट खणी तीर वेंदा पे मेरी दिल है किते मके गुठी खण मैं का मैं कुछ चाहिए चक्कर दलावा होता कितना जल से ज्यादा पहले तो चढ़े वने से हाथ खड़ा चक्कर हो तो चाहिए बन मैं कान डसने वाली बिना बोला जो सीधा रिटर्न में टप आ गया मैं ये तो मेरी पीर है ना जलसा चंगा हो बंदा सर बैठा पीछे जा देगी चंगा जलसा हो से आज ये ठीक है 3.7 ब्याह हुए भला हलाल खाओ से हाँ कि मैं के 7 ब्याह हुए भला हलाल खाओ से क्यों क्यों बात खाड़ बात यही एक मैं जल तो खुश थे हाँ एक गऊं पूरा साल मौज की थे एक गऊं थे हाँ एडू फेर कड़े एडू हाँ एक गऊं होती है हाँ हाँ रक्षे तो गाच आमते क्या थे रक्षा गिनवाते से 35-36 हजार रुपए रक्षा गिनवाते में घंटा लगना पमते घंटा पहुंचा में रक्षा कहना है तो पहले रोंदा है मैं रोल गया मोटरसाइकिल मेरा रोल के सहूलतां दे देख कितने 2 साल दा मोटरसाइकिल पोच आके तू अपने पैसे नाल बड़वेंदा रहेगी चला तू सहूलतां दे देख कितना रक्षा गेन लेते 2000 ला देती जाके 500-600 दी गरारी पवा देती है जाएंगे ब्याह हुन हिंदे अंदर है क्या है क्या हिंदे अंदर ना इंदे टायर हां ना इंदा कोई इंजन हां ना कोई गरड़ी मरड़ी की 15-16 हजार सारा उत्ते लवा रखी तू 2000 सारा भरे सोंड रड़ा 2000 उन्हें जड़े भरना ना फटा रक्षा तो उमे ते गिनवा देंदे प्यासे अच्छा तेरे खाते लिख तू देख भाई खैर है इंद्रनल कैंसी बढ़ दी क्या मशीन ते को पहले मशीन कहना होती सी मशीन धार वो कपम ना सब दर्शा दे घरों में को मशीन होवे अच्छा मशीन गिनवा दी मोटर लग गई हर शे ठीक है देखा तुक्की ते खवाई नहीं खड़ाने भला धार वो आके बी वो भी शे होवे वो भी हुन बंदरों दू गिनवा दे में को त्रीजी एक बी लाथी है 7 गमी ब्याह गिनवा देना इनको एक ब्याह बंदा गिना रहे हैं 7 तो वो एक गुंगा वदे होंगे वते इथे दबे ना इनको 7 जना अंजाम बना खावा केरा गुंगा अनेद हां यो इन यार बोड़ा है वदे चंद्रा अच्छा यार इंदी सवेरे दवाई मैं अगर मैं बल्कि मैं आवसा यार पे देवण पायोडीन थी की कपाहा शहद भाग सर दुकान लगी वो सही है छोकरा को पता ही लग क्या मैं ही को ट्रेन करे ना हाँ हाँ ते ही को वीडियो दिखा ही को ट्रेन करे ना मैं अनेत को हाँ क्या मैं को शायद नंबर लेके माल को बीमारी थी तो सारी ताकत इंजेक्शन ही को मैं जैसे ना बिली कीड़ा
चामे लगदे केड़ा गोश्त लगदे ये पीछे से ही आंखें दर्द है रे वाला आँख को दे दिए अनेत को देखते रोंदी है जड़े एडे ओडे वन्ये दे तो ये अनेत है साहिवाल दी हां हुन सीधी थई है हुन लगदी है साहिवाल दी है हां माशाल्लाह साकू बच्चा चंगे मिल गए बच्चा बेहतरीन ये तो गिर गए ना मोहम्मदपुर मंडी गए त्राय बच्चा गए ने तू मंज रखी कणी जी ब्याह क्या है यार 3-4 में बकरियां लिखा चोखे दी की मंज मां जनेत ने गन गया मेरी तने बेगर की अच्छा जी चोखे दी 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 सस्ती है चोखे दी अच्छा चोखे दी दी ये मैं दी ये संग ने चीज़ां तू भईवल पे ते घेन भी नहीं तू अगले अपने चीज़ां बे पासे भईवल पे ते देंदा खड़ी जली जा जो नहीं मैं करा इथा ते पिछों वाला कौन करे ए सहीवाल दी है ना ओ आते जरी वो प्योर जरी भैं जो रत्ती खड़ी ओ आते सहीवाल का नहीं क्रास है ओ जरी पर रत्ती खड़ी है हां ये दो तनी जरूरत है मुख्तियार हिन्ने दा दूध ना कीते होंगे ए दू सहीवाल दे कहनी वो पक्की सहीवाल है मुख्तियार जरा दा नहीं ना किता ना मुख्तियार मुरीद है अपना हुंद नाल तक गया ते गिद्दन से एक गिद्दे से 41 दी एक गिद्दे से 44 दी बी गिद्दे से 52 दी 52 दी गिद्दे से लग गई अनेत सवेरे में लवावणी है दोबारा सवेरे लगानी है हां वहां तो फास्ट टाइम ना तारे पीवण में दिखा गिने वे वाला